السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الكريم ऐसे नहीं बैठे थे बैठेंगे पर हम तकरीर नहीं कर पाएंगे أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة محترم حضرات سیرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کے فضل و کرم سے سیریل وائز پروگرام چل رہا ہے اور آج اس کا 58 درس ہے. ہم نے کل آپ سے بتایا تھا کہ قاضی عیاض رحمۃ اللہ علیہ نے ایک حدیث نقل کی ہے اور قاضی عیاض بڑے پائے درجے کے عالم ہیں اور ایک اردو میں کتاب ہے قاضی سلمان منصور پوری رحمۃ اللہ علیہ کی, یہ ریٹائرڈ جج ہیں. کتاب کا نام ہے رحمت اللہ علمین, مسئلہ کہنا اہل حدیث ہیں لیکن بہت ہی اونچے درجے کے عالم ہیں اور اچھے اچھے علماء ان کی کہی ہوئی باتوں کو ریکارڈ کرتے ہیں. انہوں نے اپنی کتاب میں اس حدیث کو قاضی عیاض رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے نقل کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی پوری زندگی کا حضور نے تعارف کرایا اس حدیث میں, لہذا ایک ایک بات کو آپ غور سے سنیں کہ ہمارے نبی کس شان کے ہیں اور آپ نے اپنا انٹروڈکشن خود کیا کرایا ہے. یقینی بات ہے کہ ہم کسی کے بارے میں کتنا بھی انٹروڈکشن کرائیں تو ہم اس درجے کا تعارف نہیں کرا سکتے جس درجے کا وہ بندہ ہے. لیکن اگر وہ ذات خود اپنا انٹروڈکشن کرائے اور پھر اس ذات کے بارے میں قرآن حدیث میں یہ موجود ہو کہ جو نہ کبھی جھوٹ بولتا ہے اور نہ مبالغہ کرتا ہے, لہذا جتنی باتیں اللہ کے رسول نے نقل کی ہیں ایک ایک سونے کے حروف سے لکھی والی آنے والی ہیں. 17 جملے آپ نے بیان فرمائے ہیں. کتنے؟ 17. ہم ایک ایک جملے پر گفتگو کریں گے, کم سے کم 3-4 دن گفتگو چلے گی. علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ علی رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے رسول آپ کا اصل طریقہ کیا ہے, آپ کی شخصیت کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اچھا میرے بارے میں جاننا چاہتے ہو؟ سنو. آپ نے فرمایا, المعرفت راس و مالی, اللہ کی معرفت ہماری کیپٹل ہے. اللہ کی معرفت, معرفت سے مراد کیا ہے؟ اللہ کے بارے میں جاننا, یہ ہماری اصل پونجی ہے. پہلا جملہ آپ نے یہ فرمایا. معرفت کسے کہتے ہیں؟ ایک معرفت تو صوفیہ کی اصطلاح ہے جو بہت اونچا درجہ ہے, اتنا اونچا درجہ ہے کہ جس میں آدمی اپنے آپ کو بھول ہی جاتا ہے کہ میں کیا ہوں, جو کچھ ہے وہ پروردگار عالم ہے, بقیہ سب کچھ بیکار ہے. ہم اپنی زبان میں تشریح کرنے کے لیے معرفت, اللہ تو مالک ہے میں بندہ ہوں. اگر کسی آدمی کو اس بات کا شعور ہو جائے کہ میں بندہ ہوں اور اللہ اللہ ہے, تو اس کا مطلب اس کو معرفت ہو گئی ہے. آپ سوچیں گے یہ سب تو ہم بھی کہتے ہیں, اللہ کے بندے ہیں تو مالک ہے. 5 جگہ پر آ کر کے ہماری بندے کو, ہماری بندگی یعنی ہم بندے ہیں وہاں پہ ٹیسٹ کیا جاتا ہے. کتنی جگہ پر؟ اور ہر آدمی نوٹ کرتے رہے گا ہم کہاں پھنسے ہوئے ہیں, کیونکہ مقصد اس پوری تقریر کا, سیریل کا ہے اپنے آپ کو چیک اپ کرتے رہنے کا. 5 جگہ ایسی ہوتی ہیں جہاں پر یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہم بندہ ہیں یا بندے کے سرکل کو کراس کر کے کسی دوسرے سرکل میں کیا ہو رہے ہیں, داخل ہو رہے ہیں. سب سے پہلی, پیسہ خوب آیا ہے, ایسے وقت میں ہم اپنے آپ کو بندہ سمجھ رہے ہیں یا یہ کہ بندے کے سرکل کو کراس کر رہے ہیں. جتنا دنیا میں ظلم ہو رہا ہے اس کے بنیاد میں پیسہ ہے. اگر ایک مرتبہ وہ سوچ لے کہ یہ پیسہ دینے والا ایک سیکنڈ میں چھین سکتا ہے تو وہ ظلم کا تالا اسی وقت اپنے اوپر لاک کر لے گا. لیکن جب ہمارے پاس پیسہ آتا ہے تو ہم ظلم کرتے ہیں, گویا کہ ہم کیا کرتے ہیں,
बंदे के सर्कल से निकल कर किसके सर्कल में दाखिल होते हैं, किसी दूसरे के सर्कल में दाखिल हो जाते हैं। अल्लाह के रसूल के सामने पैसा कितना था, आप सोचते हैं अल्लाह रसूल के पास तो पैसा ही नहीं था, क्योंकि हमको सुनाया ही ये गया है कि अल्लाह रसूल हमेशा फकर फाका में रहे। आज ये भी सुन लो, अहमद रजा खान साहब ने एक शेर कहा है, सरवरे कौनैन है गो पास कुछ रखते नहीं, सरवरे कौनैन है गो पास कुछ रखते नहीं, दो जहां की दौलतें हैं उनके खाली हाथ में। जिब्रील अलैहिस्सलाम चाबी लेकर के आए दुनिया के खजाने की और कहा अल्लाह के रसूल अगर आपको ये दुनिया की मालो दौलत पसंद है तो ये चाबी है, आप इसको पकड़ें। अल्लाह के रसूल ने फरमाया मैं चाहता हूं कि एक दिन खाऊं और एक दिन फाका करूं ताकि अपने रब को खूब याद करूं। तो मालदारी में दूसरी हदीस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इतनी हदीसें नकल कर रहा हूं सब सही हदीसें नकल कर रहा हूं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मैं अपने रब से दुआ कर दूं तो ये ओहद पहाड़ सोने का हो जाए। इतना मालदार होने के बावजूद दुआ कर रहा है कि अल्लाह एक वक्त फक्र होना, एक वक्त खाना मिलना, और वो भी खाना इसलिए मिलना ताकि आपके याद करने में जिसमें इतनी ताकत रहे कि आपको याद कर सके, और अगर वो चीज भी नहीं होती तो खाने की आदत नहीं थी। तो सबसे पहले कहां मारिफत छूटती है, बंदे के पास जब पैसा आता है। नंबर दो, जब बंदे के पास ओहदा आता है, मिनिस्टर हो गया, फलां हो गया, चेयरमैन हो गया सोसाइटी का, ये दुनिया भर की आप देखें शुरू से लेकर आज तक, आदम से लेकर आज तक जितने दीनदार दीन के प्रोग्राम होते हैं इसी महफिल में आप अंदाजा कर लें 5% सिर्फ मालदार लोग बैठेंगे, 95% लोग मालदार नहीं बैठेंगे। शुरू से कहानी चली आ रही, जब पैसा आता है, जब शोहरत मिलती होता मिलती तो सबसे पहले अल्लाह को हम छोड़ते हैं। किसको छोड़ते हैं? अल्लाह को छोड़ते हैं। कोई प्रोग्राम आप कर लें, कभी सफरियन कोई पहुंच जाए, वरना मालदार जल्दी से उबड़े। अब बताए अगर इस शहर का कोई एमएलए है मुसलमान, उसको भी दीन जानने की जरूरत है कि नहीं है? वो जुमा भी जहां पढ़ता होगा वो ऐसे वक्त में जाता होगा जब इमाम खुतबा खत्म करके अल्लाह अकबर कहने जा रहा होगा। ये कहानी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदुल अंबिया है, ओहदा देखो क्या है, सैयदुल अंबिया है, और कहते हैं कि अल्लाह अल्लाह है। मैं बताऊं ये दूसरा मुकाम होता है जहां पर परवरदिगार आलम, जहां से बंदा बंदे के सर्कल को क्रॉस करता है। नंबर तीन, कभी हम बड़े जीनियस हो जाते हैं, दिमाग बड़ा हमारा ऊंचा हो जाता है। एक बहुत बड़े आलिम का जुमला नाम नहीं निकल करेंगे हमारे घर के बारे, एक महफिल में शूरा की महफिल में एक साहब ने राय दी, बड़ी अच्छी राय थी। उन्होंने कहा कि अगर ये अच्छा था तो मेरे दिमाग में क्यों नहीं आया। बेटा जब मशवरा हो रहा है, एक साहब ने एक मशवरा दिया, लोगों ने कहा बड़ी अच्छी बात है। उन्होंने कहा अगर ये इतनी अच्छी बात थी तो सबसे पहले मेरे दिमाग में आनी चाहिए, तो मेरे दिमाग में नहीं है इसका मतलब ये अच्छी नहीं है। जब इंसान की खोपड़ी घूमती है तो यहां पर जाकर के पहुंचती है। तीसरी चीज क्या होती है, जितने दुनिया में खुदा के मुल्के हैं कोई लेबर खुदा का इंकार नहीं करता, जीनियस ही खुदा का इंकार करता है। कोई आमिल, कोई लेबर, कोई डी ग्रेड का, कोई निचला आदमी अल्लाह का इंकार नहीं करता। जितने अल्लाह के मुनकर हैं बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े जीनियस, बड़े बड़े दिग्गज किस्म के लोग हैं वो अल्लाह का इंकार करते हैं। क्यों? दिमाग, हालांकि सोचना चाहिए था, वो दिमाग तुमने एप्लीकेशन दे करके नहीं रिसीव किया है।
और जिस क्या करता है अल्लाह ताला दिखलाता है, एक अच्छा खासा हट्टा कट्टा मुस्टंडा आदमी है बेचारा, दिमाग फेल हो गया, हम उसको चैन में बांध देते हैं, सब कुछ सही है, सिर्फ क्या है एक चीज घूम गई, वो एक किस भी घुमाता है, वो दिखलाना चाहता है कि जिस पर तुझे बड़ा नाज है उसका रिमोट मेरे हाथ में, देख मैं अगर उसके साथ कर सकता हूं तो तेरे साथ भी कर सकता हूं, इस पर नाज नहीं करना। चौथी चीज इल्म है, ओए होए होए होए, सबसे खतरनाक चीज। मौलाना कासिम नानोते रहमतुल्लाह अलैह बानी दारुल उलूम देवबंद कहते हैं कि इल्म और तकब्बुर दोनों पैरेलल चलते हैं, बराबर बराबर चलते हैं। मौलाना सिराज साहब कैसे आपको माने, अभी हमसे कोई गलती हो जाए और आप इस महफिल में टोक दें, हमको कतई अच्छा नहीं लगेगा। कौन होते हैं आप मुझे बोलने वाले, मैं इतना बड़ा आलिम हूं। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया एक मसला, वक्त का इमाम है, मसला पूछा गया, उसने कहा ला अदरी, नहीं मालूम बात क्या मसला है। फिर मसला पूछा गया दूसरा, उन्होंने कहा ला अदरी। बाद रवायत कहता है 40 मसले एक महफिल में इमाम मालिक कहते रहे कि मुझे मालूम नहीं, वक्त का इमाम है। इमाम आलिम कहते ही उसे हैं, आलिम से मुराद मौली नहीं, हर इल्म का जानने वाला कहते ही उसे हैं। जब जानता हो तो जानते हैं बोला जानता है, जब नहीं जानता है तो फख्र से बोले नहीं जानता हूं। आप मुझसे सवाल करते हैं, मुझे 100% ट्राई करना है मौलाना सिराज साहब को कि आपकी बात का जवाब दें, हम ये नहीं कह सकते कि बाबू ये सवाल मुझे नहीं मालूम है, तो ही नहीं हमारी, हम बहुत बड़े ऊंचे आलिम हैं, कैसे बोले जुमला। इल्म आता है तब बंदा बंदे के सर्कल को क्या करता है, क्रॉस करता है। पांचवी चीज शोहरत, जब इंसान को शोहरत मिलती है, जितने बड़े करप्ट हो दुनिया में हैं, कौन लोग हैं, ऑटो रिक्शा वाला तो करप्शन करता है बेचारा, वो तो बेचारा दिन भर की रोजी रोटी, आज कुआं खोदेगा फिर पानी निकालेगा पी लेगा, फिर कल फिर कुआं खोदेगा फिर पानी निकालेगा पिएगा, परेशान है वो तो उसी में। जितने शोहरत वाले हैं नहीं लोग हैं वही करप्ट हैं, वही करप्शन करते हैं, वो मौलाना साहब मोहतमिम से लेकर के मिनिस्टर तक है, सब शोहरत वाले लोग ही करप्शन करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल मारिफतु, मारिफत अल्लाह की पहचान, रातो माली मेरी कैपिटल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी इस बात पर गुजरी कि देखो भाई मैं बंदा हूं। आज बड़ी कोशिश की जा रही है कि हुजूर को बंदे से निकालो और उलूहियत में क्या कर दो, दाखिल कर दो, इतनी कोशिश है। खासकर 2-3 सिफात तो ऐसी हैं, अल्लाह हर चीज देखता है, इस पर हमारा अकीदा है। अगर आप ये अकीदा किसी शख्स के बारे में, इस दीवार के पीछे कौन है ये हमको नहीं मालूम है, हत्ता कि मैं अगर अपने लेफ्ट झांक कर न देखूं तो ये मुझे नहीं मालूम ये कौन बैठा हुआ है, हमारा इल्म इतना है। यहां अल्लाह के रसूल के ये बात कही जा रही कि वो सब कुछ जानते हैं, वो अपने लिए कहते हैं कि मैं बंदा हूं, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि उनको बंदे के सर्कल से निकालो और निकाल करके किस में दाखिल करो, अल्लाह के सर्कल में दाखिल करो। और अल्लाह के रसूल अपने बारे में कह रहे हैं कि मैं अल्लाह का सबसे बड़ा बंदा हूं। और जहां जहां कंफ्यूजन था कि ये बंदा को लोग अल्लाह बोले, वह अल्लाह होना कर को बंदा बोला आपकी जबान में, फिर से सुनिए। जिस जिस जगह पे कंफ्यूज होने के चांस थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायद अल्लाह की सिफत रखते हैं, उन सब जगह पर अल्लाह ने वहां पर मोहम्मद भी नहीं कहा, बंदा कहा। मेराज जब कराई, मेराज इंसान के बस की बात तो नहीं है, वहां कहता है सुभानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सल्लज़ी बारकना हौलहू, पाक है वो दाद जो अपने बंदे को ले गई, बता रहा है ये बंदा है घर से पहुंचा हुआ है, खुदा नहीं है।
यहां कंफ्यूज होने के चांस थे कि आपने इतना लंबा सफर कैसे कर लिया, इंसानी बस में नहीं है। परवरदिगार आलम कह रहा है यकीनी बात है इंसानी बस में नहीं है, लेकिन मेरे बस में है, मैं ले गया हूं। आप कंफ्यूज नहीं हो कि ये खुदा की सिफत इनके अंदर दाखिल हुई है। फिर वहां पर अल्लाह बात करता है, कहां अर्शे इलाही पे, वहां भी कहता है, वो भी ये भी नहीं कहता कि मोहम्मद फाउहा इला अब्दिही मा औहा, हमने अपने बंदे को वही की जो वही की, वहां भी लफ्ज बंदा इस्तेमाल कर रहा है। अब तैयार पढ़ते हैं, हर नमाज में पढ़ते हैं, अल्लाह पर, नबी पर, अल्लाह से दुआ मांगते हैं, नबी पर जब दरूद भेजते हैं, वहां पर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु, उसका बंदा है, कंफ्यूज नहीं होने की जरूरत है उसका बंदा। 2500 अहादीस में अल्लाह के रसूल ने अपने बारे में कहा इन्नी अब्दुल्लाह, ईसा अलैहिस्सलाम की मां के ऊपर इल्जाम लगा कि बगैर बाप के बच्चा कैसे पैदा हुआ, मजमे वालों ने घेर लिया, मरियम अलैहिस्सलाम पाक दामन, मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा मुझसे नहीं पूछो, ये बच्चे से पूछो। अब यकीनी बात है कि बच्चा जब गोद में बोल रहा है तो लोग कंफ्यूज होंगे ना कि इसके अंदर खुदा की सिफत है, वो बोलता क्या है, वो बोलता है ये इन्नी अब्दुल्ला, बुलाया भी तो ये जुमला बुलवाया कि घर के कमाल बहुत बड़ा है गोद में बोलने का, लेकिन देख बोल तुझे बोल इन्नी अब्दुल्ला, मैं अल्लाह का बंदा हूं। कहीं पर रब ने हमको, अल्लाह के रसूल ने हमको कंफ्यूज नहीं होने दिया। ये हमारी सारी कोशिश है कि अल्लाह के रसूल को बंदे की कैटेगरी से निकाल करके रब की कैटेगरी में दाखिल करें। अगर ये ऐसा कर रहे हैं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जुमला सही साबित नहीं हो सकता, अल मारिफत व रासुमाली, कि अल्लाह की पहचान ही हकीकत में मेरी कैपिटल है, मैंने अल्लाह को पहचाना वो अल्लाह है और मैं बंदा हूं। और अल्लाह के रसूल को इतनी खुशी है इसमें, बल्कि हकीकत में अब्दियत की शान ही ये है, बंदे की शान ये है कि उसके रगों पै में ये उतर जाए कि मैं क्या हूं, बंदा। ये अल्लाह के रसूल ने बात फरमाई, बात समझ आ गई। दूसरी चीज, एक मरता एक हदीस भी हुज़ूर ने फरमाई, अना आरिफुकुम बिल्लाह, सही हदीस, कि मैं तुम सबसे ज्यादा अल्लाह को जानने वाला हूं। एक मरता हुज़ूर तक साहब ने कहा अल्लाह के डरो, बद्दू था आकर के अपने बद्दुआना अंदाज में बोला, हुज़ूर ने फरमाया इस जमीन पर मुझसे ज्यादा डरने वाला कोई मौजूद नहीं है। एक मर्दा साहब ने कहा इंसाफ करो, कहा अगर मैं इंसाफ नहीं करूंगा तो कौन करूंगा जिसके रगो कह में रब जो है वो शामिल है कि हर लम्हा मुझे वॉच करता है, मैं अगर आगे ऐसी हरकत करूंगा तो कौन इंसाफ करेगा। फिर आपने फरमाया वाशद्दुकुम लहू खशियतन, और तुमसे सबसे ज्यादा मैं अपने रब से डरता हूं। यह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना खुद का तारुफ है अपने रब के बारे में। ऊपर से जरा पानी मंगवाओ यार, बोतल रखिए निचार बोतल। दूसरी चीज गौर से सुनिएगा, ये तो हदीस इत्तेफाक पे हाथ लग गई, दर्श की तैयारी चल रही थी, मैंने कहा यह बात जरूर पब्लिक में बयान करनी है। दूसरी चीज अल्लाह के हुज़ूर फरमाया अल अक्ल असल दीनी, अक्ल हमारी दीन की असल है, सारी दुनिया के मजाहिब बुनियाद रखते हैं बेअकली पर। अगर आपने अकल को दखल माना तो मजहब स्टार्ट ही नहीं ले पाएगा। अभी एक मिसाल देता हूं, रामचंद्र जी बहुत बड़ा कैरेक्टर है, रामचंद्र जी के बारे में सबसे पहले ये आपको अंधविश्वास, अंधविश्वास समझते हैं, ब्लाइंड फेथ, अंधविश्वास ये आपको करना पड़ेगा
कि राम के बारे में जो कुछ भी लिखा वाल्मीकि जी ने उसका कोई सोर्स नहीं है। ये पहले जब तक यकीन नहीं करेंगे तब तक राम साबित नहीं पाएंगे। हर दुनिया के मजहब में, क्योंकि इसलिए नतीजा मालूम, क्रिश्चियनिटी जब बिगाड़ चुकी अपने मजहब को, अगर ओरिजिनल मजहब होता तो वो जुमला नहीं कहता, जब बिगाड़ दिया तो मजबूर होकर के क्रिश्चियनिटी कहता है, कहती है कि मजहब की बुनियाद अकल पर नहीं है। क्यों? आप अकल से तोलेंगे स्लिप कर जाएगी। हमारे मसल अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं, अल अक्ल असलुदीनी, अकल हमारी दीन की असल है। जो बातें हम कह रहे हैं ये हमारी अकल में आने वाली है। एक एतराज इस पर हो सकता है, किताब बहुत सी बातें हमारी अकल में नहीं आती उसके बावजूद हमको मानना पड़ता है। अकल मोतबर किसकी है? एक मैथ का टीचर मैथ पढ़ा रहा है, सामने स्टूडेंट बैठे हुए हैं, बच्चा मैथ लगा रहा है, गलत लगा रहा है, कभी बोलता है कि ये सवाल गलत है? क्या बोलता है? किताब मुझे मालूम नहीं, ये बोलता ना, आंसर देखता, पीछे से देखता, टैली करता, नहीं आ रहा है, फौरन उसको बोलना चाहिए सवाल गलत है, ये नहीं बोलता है, बोलता है मुझे समझ में नहीं आ रहा है। अगर एक छोटे से मैथमेटिशियन की किताब आपको समझ में नहीं आ रही है तो परवरदिगार आलम की कायनात अगर आपकी समझ में नहीं आ रही तो यही तो जुमला बोलना चाहिए कि बात सच है समझ में नहीं आ रही है। रोज बोल रहे हो कि नहीं बोल रहे हो? ये जुमला रोज हम हर चीज के बारे में बोलते हैं। हमारा जो सब्जेक्ट नहीं है हर उस सब्जेक्ट के बारे में रोज हम यही बोलते हैं, किताब इसके बारे में मुझे मालूम नहीं, लेकिन ये कभी नहीं कहते गलत है। बोलते हैं बायो वाला केमिस्ट्री को नहीं कहता, केमिस्ट्री वाला बायो को नहीं कहता, क्या कहता था आप? ठीक है, हमें नहीं मालूम है। अकल किसकी मोतबर होगी? अकल मोतबर इसकी होगी जो गाइडेड बाई गॉड होगी, वो है अंबिया अलैहिस्सलाम। अंबिया ने ये उन्होंने ये नहीं कहा कि अकलो तुम्हारी अकल या अकलो को, ये नहीं कहा। आपने फरमाया अकल हमारी दीन की असल है, वो अकल ही मोतबर है जो गाइडेड बाई गॉड हो, अल्लाह की जानिब से रहनुमाई जिसे मिल रही है उसकी अकल को ही एतबार किया जाएगा। इसी बुनियाद पर इस्लाम में ये उसूल बनाया गया, अच्छाई और बुराई की बुनियाद, गौर से सुनिएगा, ये फार्मूला है, जैसे मैथ का फार्मूला था वैसे ही एक फार्मूला है। अच्छाई और बुराई की बुनियाद इंसानी अकलों पर नहीं है। इसका मतलब ये नहीं कि इस्लाम अकल पे नहीं, आपकी अकल और हमारी अकल पे नहीं है। किसकी अकल पर है? जिसकी अकल को परवरदिगार आलम ने अपने कंट्रोल में रखा है और वहां से गाइड कर रहा है उसकी। वो कभी नहीं कहता है किताब ये बात हमारी समझ में नहीं आती। वैसे भी दूसरी बात कह रहा हूं, 90% वैसे भी चांस है कि जो थोड़ा बोड़ा, असल में इसके स्टेप्स हैं, गौर से सुनिएगा जो बयान करने जा रहा हूं। हर मैथ है, लोअर केजी है, एक प्राइमरी है, हाई स्कूल सेक्शन है, इंटर है, फिर एमएससी है, दुनिया भर के है। एक नीचे वाला मैथ है जो सबको समझ में आता है ना? ऐसे ही इस्लाम की वो चीजें जो हराम और हलाल है ना, वो हर आदमी को समझ में आ जाएंगी कि हराम और हलाल है। कुरान मजीद ने भी इसका जिक्र किया, फिर कुरान मजीद खुद कहता है कि इसके अंदर बात चीजें ऐसी हैं जो इल्म दरकार मानते हैं, और रासिखून फिल इल्म, जो इल्म में बड़ी गहरी नजर रखते हैं उनकी बात समझ में आती है। ये दुनिया में भी यही हमारे साथ है कि बात छोटी छोटी चीजें होती हैं, हर मैथमेटिशियन समझ जाता है, जैसे जैसे ऊंचा मामला होता जाता है वैसे वैसे हमारी अकल क्या होती है, नीचे आना शुरू हो जाती है। ऐसे इस्लाम के कवानीन है, इस्लाम के कवानीन सारे के सारे अकल पर हैं। हम आपको न समझा पाए ये हमारी अकल का कसूर है, इस्लामी कानून का कसूर नहीं है। हमारे अंदर ये एबिलिटी नहीं है, हमारी ये सलाहियत नहीं है कि मैं आपको सेटिस्फाइड कर पाऊं, ये मुमकिनात में से है, लेकिन ऐसा नहीं है कि उसके अंदर सेटिस्फेक्शन मौजूद नहीं है। नहीं, इसी बात को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि इस्लाम की असल अकल पर है।
قرآن مجید نے بارہا کہا کہ اس کے بارے میں کیا آپ غور کریں، غور و فکر کریں. کیوں غور و فکر کی بات کرتا ہے؟ اگر اصل میں کوئی چیز ہی نہیں ہے. قرآن کی بے شمار آیتیں ہیں جس میں قرآن مجید کہتا ہے کہ آپ غور کریں. اپنے بارے میں کہتا ہے کہ ہمارا دیکھنا بڑا مسئلہ ہے نا، سب سے بڑا مسئلہ تو اللہ. وہ کہتا ہے اگر میرے بارے میں تم کو معلوم کرنا ہے تو یہ میں نے جو بنا رکھا نا اس پر غور کرو، ذرا کر لڑاؤ، ہم نظر آئیں گے. ایک بدو سے ایک فلسفی ٹکرا گیا. فلسفی فلاسفر ہے، بدو اوٹ چلا رہا. جو فلسفی تو ویسے بھی آدھے ہوتے ہیں جو ان کی سمجھ میں آ گئی. انہوں نے بدو سے پوچھا یہ سب کس نے پیدا کیا؟ کاللہ نے کہا بےقوف آدمی، بےقوف آدمی، تمہاری سمجھ میں نہیں آتا ہے، یہ سب بائی چانس پیدا ہو گئی. بدو بولا دیکھو اگر ہم کہیں کھڑے ہوں وہاں پر اونٹ کیا، وہ بدو کو بدو کی مثال آئے گی نا، وہ راکٹ کی مثال تو نہیں دے گا. وہ بولا کہ دیکھو ہم ریگستان میں ہیں، ایک جگہ اونٹ کی مینگنی ہے، اونٹ نظر نہیں آ رہا ہے، لیکن مینگنی دیکھ کر کے ہم یہ معلوم کر لیتے ہیں کہ اونٹ یہاں سے گزرا ہے. گھر کے ہم نے اونٹ کو نہیں دیکھا ہے لیکن یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ جناب یہاں پر مینگنی ہے لہذا اونٹ گزرا ہوگا. اس نے کہا فلسفی سے یہ اتنا بڑا سورج چاند ساری دنیا اس کو دیکھ کر یہ سمجھ میں نہیں آتی کہ کوئی نہ کوئی اس کو بنایا ہوگا. اونٹ کی مینگنی دیکھ کر اونٹ سمجھ میں آ جائے، دنیا کی کرشمہ دیکھ کر اللہ سمجھ میں نہیں آتا. تو فلسفی کا دماغ گھوم گیا. حضرت علی، اب حضرت علی تو خود اسلامک فلسفی، ان سے ٹکرا گیا دوسرا فلسفی. اس نے کہا علی تم پڑھے لکھے آدمی ہو یار، کم سے کم تم تو خدا کے بارے میں صحیح صحیح رائے رکھو یار، بے تو کی بات کی خدا ہے خدا ہے لوگوں کو ڈرا رکھا ہے. علی رضی اللہ کا ذرا بیٹھو تھوڑا سا بات کرتے ہیں اطمینان سے، ابھی صحیح جگہ ٹکرا گیا تھا نا، وہ تو بدو تھا، وہ اونٹ پہ معاملے کو ختم کیا. حضرت علی رضی اللہ تعالی نے کہا کہ بیٹھو، اچھا بتاؤ اللہ نہیں ہے، تمہاری بات ہی صحیح، میں کہہ رہا ہوں اللہ ہے، تم کہہ رہے ہو اللہ نہیں ہے، ٹھیک ہے اللہ نہیں ہے، بتاؤ میرا کیا نقصان ہوا؟ نہیں سمجھے میری بات؟ دیکھو فلسفی کی بات ہے اتنے سمجھ میں آئے گی، تھوڑا سا یہاں ہمارے ساتھ رہنا پڑے گا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم کہتے ہو اللہ نہیں ہے، میں کہہ رہا ہوں اللہ ہے، ٹھیک ہے اللہ نہیں ہے، تمہاری بات صحیح ہے، ہمارا کیا نقصان ہوگا قیامت میں؟ اللہ نہیں، ہمارا تو کچھ بگڑنے والا نہیں ہے. انہوں نے کہا اس کا الٹا کر لو، ہم کہہ رہے ہیں اللہ ہے، تم کہہ رہے ہو اللہ نہیں ہے، اور وہاں اللہ ہو گیا تو تمہارا کیا بنے گا؟ انہوں نے کہا تم ہر حال میں 50% لاس میں جا رہے ہو اور ہم 100% پروفٹ کی بات کر رہے ہیں. اگر ہو گیا تو ہم کہتے ہی تھے، اور اگر نہیں ہوا تو اپنی پرواہ نہیں. تو ایسا دھندا کرو جس میں 100% فائدے کے چانس ہو، 50% لاس والی بات ہی نہیں کرو. یہ فلسفیانہ جواب دیا حضرت علی کرم اللہ وجہ نے. حضرت علی کو کرم اللہ وجہ کہتے ہیں، کبھی آپ نے سوچا ایسا کیوں کرتے ہیں؟ آج اس کو بتا دیتے ہیں. معلوم ہے سارے صحابہ کہتے ہیں رضی اللہ کہتے ہیں، علی کو کیا کہتے ہیں؟ کرم اللہ وجہ، یاد آ گیا بتا دیتے ہیں. یہ علی اور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی چپکلش ہوئی. معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد یہ خطبے میں، بعد دو طرح کے مولوی ہوتے نا، جس کو گیارہویں کھانی ہے وہ گیارہویں پہ تقریر بھی کرے گا، ایسے شروع سے چلا آ رہا ہے. خطبے میں جمعہ میں جیسا بندہ ہے ویسی تقریر کرتا رہے گا، تو گیارہویں والا رہا ہوگا کوئی. وہ خطبے میں حضرت امیر معاویہ کو خوش کرنے کے لیے علی رضی اللہ تعالی عنہ کو گالی دیا کہ علی کا چہرہ نحوست والا ہو جائے، برباد ہو جائے. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماننے والوں نے دعائیہ کلمات علی پر یہ خطبے میں شروع کیے کہ کرم اللہ وجہ، اللہ ان کے چہرے کو نور اور برکت سے نوازے. وہاں سے ان کے آگے کرم اللہ وجہ شروع ہوا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ چلیں یہ بیچ کا بریکٹ کی بات تھی، اس کو بریکٹ میں رکھیے گا. اچھا تیسری بات، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الحب اساسی، محبت میری بنیاد ہے. محبت میری بنیادی، کس سے محبت؟ اللہ سے. اللہ سے محبت وہ میری بنیاد ہے. یقینی بات ہے کہ اگر ایک آدمی کو
अल्लाह से मोहब्बत हो जाए तो दुनिया की सारी चीज उसके सामने फिर क्या है, ठीक है, उसको कुछ समझ में नहीं आता। फिर वो ऐसी ऐसी बातें करेगा कि आप बोलेंगे इसको म्यूजियम में रहना चाहिए, यहां रहने के लायक ही नहीं है वो। इसीलिए बहुत से अल्लाह वाले ऐसे जो अल्लाह में मस्त हो गए, लोग पत्थर मारते रहे उनको, उन्होंने कुछ नहीं कहा, बर्दाश्त ही करते रहे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि अल्लाह की मोहब्बत मेरी बुनियाद है, मैं अल्लाह से इतनी मोहब्बत करता हूं जिसका कोई जवाब नहीं है। कितनी मोहब्बत करते हैं अल्लाह से, अगर आप इसका हम अल्फाज में बयान करना चाहें तो अल्फाज नहीं है। मामला कैसे मालूम होता बंदा कितना मोहब्बत करता है? मामला जब मालूम होता है अपने नफ्स के खिलाफ अल्लाह का काम आता है तब मालूम होता बंदा मोहब्बत कितनी करता है। वैसे तो हर आदमी बोलता अल्लाह मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूं। एक मर्द हुजूर आदम पूछा गया, अल्लाह के रसूल ये बताओ अल्लाह हमने कितना चाहता है, बड़ा सिंपल था सवाल था कि अल्लाह ताला हमें कितना चाहता है। हुजूर ने उससे सिंपल जवाब दिया, अल्लाह के रसूल ने फरमाया अपने दिल से पूछो तुम्हें अल्लाह को कितना चाहते हैं, जितना तुम चाहते हो उतना अल्लाह तुम ना चाहता है, जितना आप अल्लाह को चाहते हैं उतना ही परवरदिगार आलम आपको चाहता है। और वो अपनी चाहत का जिक्र करता है कि बंदा एक बालिश हमारी तरफ आता है मैं एक हाथ आता हूं, वो अगर एक हाथ आता है तो मैं एक गद आता हूं, वो धीरे धीरे आता है मैं दौड़ के आता हूं। अल्लाह से मोहब्बत का हकीकत में पैमाना इताअत है, और इताअत इसलिए कुरान ने कहा इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत का दावा करते हो तो हमारे नबी की बात मान के दिखाओ, नबी की बात मानो। अब शाबान आ रहा है, नबी कैसे बोला शाबान गुजारो, वो मानेंगे तब अल्लाह से मोहब्बत मालूम होती है। नहीं जी कुमकुमे लगना चाहिए, लाइट होना चाहिए, हलवो, ये सब अपने दिल की इताअत की बात है। अल्लाह की मोहब्बत मालूम ही होती है जब हमारा नफ्स और अल्लाह दोनों आमने सामने आते हैं, तब मालूम होता हम अल्लाह से मोहब्बत कितनी करते हैं। ईमान से बताओ हम तो अगर किसी औरत से मोहब्बत है, अपनी बीवी बच्चों से मोहब्बत है, कितनी गलत चीजें उसकी हम करते कि नहीं करते। बोल दे ये साड़ी पसंद है, है? पैसा कम है उसके बावजूद चलो यार रोज रोज मांगती क्या, 200-400 रुपए कर्जा ले करके कर देंगे, क्यों? मोहब्बत है। मोहब्बत नहीं रही पंगा रहा, लाने भी गए तो नहीं लाते, है ना, ये होता है लोग हमारे साथ। अल्लाह से मोहब्बत भी यही बताती है, जब हम अल्लाह की इताअत करते हैं तो हम ये साबित करते हैं कि परवरदिगार आलम हम आपसे मोहब्बत करते हैं। और ये हर लम्हा आता है, फजर का वक्त आया, सो रहे हैं, अल्लाह बोला हैया अलस्सलाह, आओ नमाज की तरफ, आप बोले अल्लाह नींद आती ना। ईमान से बताओ आपका ऑफिसर अगर बिल देकर बुला ले जाओगे कि नहीं जाओगे ऑफिस छोड़ के? अल्लाह उस बिल से भी कम नीचे दर्जा है ना, तभी तो नहीं गए उसके बुलाने पर, ये उसकी भी तो बिल ही है। वो क्यों कहता है या अलसला नमाज की तरफ, फिर फजर में ये भी कहता है अस्सला तो खैरुम मिनन्नोम, ये जो मीठी मीठी नींद है इससे तलाब बेहतर है। ये जितनी फजर की प्रॉब्लम है सिर्फ एक वजह है, अगर इस वजह को आप छोड़ दें कोई माई का लाल फजर की प्रॉब्लम की प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करता। वो क्या है? अल्लाह के रसूल कहते हैं जल्दी सो, देखें फजर में नहीं उठते, सारा मसला देर में सोने का है जो फजर में नहीं उठने की बात है, वरना कोई आदमी इतना लंबा सो नहीं सकता। अल्लाह ने बड़ा सिस्टमेटिक नमाज का सिस्टम रखा है, 1.5 घंटे के बाद सूरज के 1.5 घंटे डूबने के बाद ईशा का वक्त होता है। पूरा आपको शेड्यूल बताऊं, पूरी दुनिया का ही मामला है। सूरज जब डूबेगा उसके 1.5 घंटे के बाद किसका वक्त हो जाएगा? ईशा का वक्त हो जाएगा। बहुत ज्यादा बाद लोग पढ़ते 1.25 घंटा, 2 घंटे में पूरे हिंदुस्तान में नमाज हो जाती है। 7 बजे सूरज डूबा, 9 बजे जमात हो गई। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं ईशा के बाद गपशप नहीं मारो, 9 बजे अगर आप सो जाए तो 5 बजे आपकी नींद खुलना नहीं खुलना। ईमान से बताओ आप दुआ करेंगे अल्लाह कब फजर का वक्त होना उठना, भाई
सारी प्रॉब्लम फजर में ना उठने हैं अल्लाह के रसूल की नाफरमानी करने की वजह से। इस्लामिक सिस्टम खुदा की कसम खा के कहता हूं, अल्लाह ने बनाया है और अल्लाह हमारे मिजाज को बनाने वाला है, हमारे मिजाज के खिलाफ उसने सिस्टम को नहीं बनाया है। उसने जितना सिस्टम बनाया है पहले हमारे मिजाज को सामने रखा है। इसी बात को कुरान मजीद कहता है, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, मैंने तुम्हारे ऊपर वो बोझ डाला ही नहीं है जिसकी ताकत तुम्हारे अंदर नहीं हो सके। ऐसा नामुमकिन है। इताअत, बात इस पर आई थी, इताअत मालूम कब होती है? जब अल्लाह और हम, हमारा फायदा हमारा नफ। इसे कुरान मजीद ने कहा ना कि बाद लो मन तखजा हवा हो हुला, कि जिसने अपने नफ्स को अपना खुदा बना लिया है। कौन बनाता? यही मतलब है। अल्लाह बोला आओ, आप बोले अल्लाह नींद आ रही है, इसका मतलब आपका हमारा नफ्स हमारा खुदा है। अल्लाह अल्लाह बेकार का झूठा रथ है, कोई ताल्लुक नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाती, अल्लाहु अकबर की आवाज हुजूर सुनते थे, ऐसा उठ के भागते थे, लगता था हमको पहचानते ही नहीं है। कभी हमारे साथ हुआ है? इसका मतलब यह है अलहुब, अल्लाह की मोहब्बत हमारे पास नहीं है। मोहब्बत आकी जाती है इताअत से। इनको तुम तुहिब्बुन अल्लाह सब तबेउनी, अगर अल्लाह से मोहब्बत का दावा करते हो तो नबी की इताअत करो। नबी बख्शा बख्शाया, जन्नत का ए ग्रेड ऑलरेडी अलॉट है अल्लाह के रसूल के लिए। वो नबी जान बूझ कर एक नमाज नहीं छोड़ा है, एक नमाज, खुदा की कसम खा के कहता हूं, एक नमाज नहीं छोड़ा है। उसके उम्मती उस जश्न में नमाज छोड़ते हैं जिस जश्न में उस नबी की विलादत की खुशी मनाते हैं, उस जश्न में उस नबी के टीका नहीं करते। कोई 12 रबीउल अव्वल का जुलूस बगैर नमाज छोड़े अदा नहीं होता। ये कौन सा रोज जुलूस है? ये कौन सी इताअत है? ये कौन सी मोहब्बत है? आपको मालूम है 1,24,000 मोहतात अंदाज में सहाबा है। एक हदीस ये नकल नहीं की गई पूरे हदीस के जखीरे में कि एक सहाबी ने ये सवाल किया, अल्लाह के रसूल होना कर को नमाज छोड़ दिए क्या करना? ये सवाल मौजूद नहीं पूरे हदीस में। चैलेंज करता हूं, एक छोटा सा तालिब इल्म होने के बावजूद यह चैलेंज करता हूं, एक हदीस को दिखला नहीं सकता कि 1,24,000 सहाबा में से किसी ने यह कहा हो कि अल्लाह का रसूल जानबूझकर नमाज छोड़े। अब मसले का हल क्या है? क्यों? वो ये समझते ही नहीं थे कि मुसलमान नमाज छोड़ सकता है। अब आप अंदाजा कीजिए हमारी और सहाबा की जिंदगी में कितना फर्क आया है। ये जो आज हम झेल रहे हैं ना, मौली साहब जितनी भी तकरीर कर ले, मसले का हल है? मसले का हल कुछ नहीं है। मसले का हल सिर्फ अल्लाह के रसूल की इताअत है, कुछ नहीं है मसले का हल। ना आपको हथियार की जरूरत है, सबसे पहले अल्लाह के रसूल की इताअत, और अल्लाह की इताअत कर लो, दुनिया तुम्हारे कदमों में सरेंडर हो जाएगी। ये जितनी प्रॉब्लम है उसकी बुनियाद यह है कि हमने अपने तौर पर सब चीज को डिफाइन कर रखा है और उसके ये नतायज बतामत हो रहे हैं। अल्लाह से मोहब्बत का मतलब यह होता है कि अल्लाह की इताअत की जाए। आखिरी बात कहकर अपनी बात खत्म करेंगे, मोहब्बत कैसे पैदा हो, एक फार्मूला बता रहा हूं, और हर आदमी ये देखे कि इस फार्मूले के किस पॉइंट पर हमारा अमल है। अगर वो अमल होगा तो मोहब्बत होगी, वो अमल वो पॉइंट जितने कम होते जाएंगे उतनी मोहब्बत निकलती चली जाएगी। नंबर वन, कुरान करीम से कितनी दिलचस्पी है, कुरान करीम से कितनी दिलचस्पी पढ़ने के लिहाज से नंबर वन, समझने के लिहाज से नंबर टू, अमल करने के लिहाज से नंबर तीन। अगर इन तीन में पहला दर्जा है तो पहले दर्जे तक ही रहने का है, मोहब्बत नहीं पैदा हो सकती। दूसरा दर्जा होगा थोड़ी सी बात आएगी, तीसरा दर्जा होगा अब असल इताअत है कि मोहब्बत दाखिल होगी। नंबर वन तरीका यह है कि कुरान से अपने आप को जोड़ दिया जाए कंप्लीट तौर पर, बगैर किसी चू चरा के। अच्छा एक बात बताओ, हार्ट में प्रॉब्लम है, डॉक्टर जो हार्ट स्पेशलिस्ट है
वो बोलता है कि मौलाना साहब बाईपास कराना ही पड़ेगा, ज्यादा शक होता है एक दो से और चेक करा लेते हैं, लेकिन डॉक्टर की बात पर एतमाद करके सीना फड़वा देते हैं, जबकि मौत का खतरा 100% मौजूद है बाईपास वाले को, कराते नहीं कराते, और फड़वाने के बाद पैसा भी देते हैं और थैंक यू भी बोलते हैं। डॉक्टर को उस सीना फड़वाने का पैसा भी देते हैं और जब ठीक हो जाते हैं तो थैंक यू भी बोलते हैं, मिठाई भी ले जाके देते हैं। अल्लाह के रसूल अगर हमारी रूहानी बीमारियों के डॉक्टर हैं, अगर वो बात कह रहे हैं तो उनकी बात पर एतमाद नहीं होता। ये दो पैसे की डॉक्टर की बात पर सीना फड़वा दिया, और अल्लाह के रसूल जो रूहानी बीमारियों के डॉक्टर हैं वो कहते हैं तरक्तु फीकुम अमरैन लन तज़िल्लु मा तमस्सक्तुम बिहिमा किताबुल्लाहि व सुन्नती, तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं, कभी गुमराह नहीं हो सकते, कभी तुम भटक नहीं सकते। नंबर वन अल्लाह की किताब, नंबर टू मेरा तरीका। इस बात पर यकीन नहीं आता है कि ये किसने कहा है। वो दो पैसे के डॉक्टर की बात पर इतना है कि जान से खेल जाओ, और अल्लाह के रसूल की बात पर इतना भी एतमाद नहीं हो कि ये बात समझ में आई जाए कि ये जब तक नहीं किया जाएगा तब तक मसले का हल नहीं होगा, नहीं होगा मसले का हल। ऐसे हम जैसे बेवकूफ लोग तकरीर करते रहे, कुछ नहीं होना है। होना ही उसी वक्त है जब तक अल्लाह के रसूल की बात को अपनी तावीज की तरीके से गले में टांग लें, तब जाकर के मसले का हल होना है, तब मोहब्बत पैदा होगी। नंबर एक। नंबर दो, फर्ज नमाज के अलावा नफिल नमाज की पाबंदी। पूरे हिंदुस्तान में एक अजीब जुमा की नमाज पढ़कर खड़े भाग रहे हैं, एक बड़ी आबादी और जो भाग रही है। हम तो पहले खुश फहमी में थे शुरू शुरू में, अब तो खैर हम इतने बेवकूफ भी नहीं है। पहले में तो बच्चे घर जाके पढ़ते हैं, जो मस्जिद में नहीं पढ़ता उन्हें घर जाके क्या पढ़ता, कभी जिंदगी में नहीं पढ़ता, झूठा है। वो जो मस्जिद में पढ़ने वाले लोग हैं वो दूसरे लोग हैं, वो दूसरे लोग हैं। एक बड़ी आबादी निकल रही नहीं, जुमा की जुमा का फर्ज हुआ और खट्टे निकले। देखो मेरे पास तो मिसालें ये छोटा छोटी छोटी, ऑफिसर के आंखों का तारा बनना कहते हैं ना, तो 5 बजे भागोगे तो ऑफिसर के आंख का तारा नहीं बनोगे। टाइम से पहले जाने का, टेबल साफ कर लेने का, बाद में आखिर में निकलने का। अब ऑफिसर बोलता है बड़ा मेहनती आदमी है, वो जो ड्यूटी कर रहा हूं 8 to 5 उससे कभी भी आप ऑफिसर के करीब नहीं हो सकते, आपको ओवर टाइम लगाना ही पड़ेगा। अल्लाह से अगर मोहब्बत करनी, ये नमाज फर्ज, ये ड्यूटी है फर्ज है, 8 to 5 वाली बात है। अगर अल्लाह से करीब कुर्बत चाह रहे हैं तो नफिल ही कुर्बत का जरिया है। हुजूर आज़म ने कहा अल्लाह के रसूल हमारे लिए दुआ करें, हमें भी आपके साथ जन्नत में जाने का है ना। वालदो कहते हुजूर सब मालिक हैं, जन्नत के पूरे के मालिक हैं। अल्लाह के रसूल कहना चाहिए ठीक है यार, चलो हम तो मालिक हैं, अपने साथ तुमको ले चलेंगे। उन्होंने कहा अगर मेरे साथ तुमको रहने का शौक है तो बाबू नमाज पढ़ा करो। क्या करो? नमाज पढ़ा करो। यहां ये नहीं कहा बल्कि कहा नमाज से मेरी मदद करो कि मैं तुमको जन्नत में ले जाने के लायक रहूं। नमाज वो दर्जा है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि अगर मेरे साथ रहने का शौक है तो नमाज पढ़ा करो। और नफिल नमाज हकीकत में कुर्बत का जरिया है। लेकिन ये बात भी याद रखें, नफिल नमाज है सेकेंड स्टोरी। क्या है? सेकेंड स्टोरी उस वक्त तक नहीं बनती जब तक